माशाल्लाह माशाल्लाह। ये ब्लैक पैंथर माशाल्लाह कितना ज़बरदस्त बछड़ा है माशाल्लाह। हाइट कितनी ज़बरदस्त है यार माशाल्लाह। एक जगह रोकें भाई, एक जगह रोकें। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह। क्रॉस बछड़ा है ये। लेंथ देखें इसकी माशाल्लाह। नाव झालर देखें माशाल्लाह झालर। माशाल्लाह माशाल्लाह गर्दन है यार माशाल्लाह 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 बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह। ये देखें गर्दन देखें और सलामी। विलायती बछड़ा है ना। सिकंदर भाई ज़रा सीधा करें, खड़ा करें ज़रा। हाँ माशाल्लाह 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 ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत खूब। ठीक है भाई, जा रहे हो? अल्लाह हाफ़िज़ भाई, मिलते हैं इंशाल्लाह। माशाल्लाह भाई चमक देखें खाल में माशाल्लाह। अभी तो नहलाया भी नहीं है इसको और चमक देखें माशाल्लाह। साफ़ सुथरा होगा तो और चमकेगा फिर इंशाल्लाह। अल्लाह इसको और सेहत दे भाई। सही है माशाल्लाह। और भाई अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट में ज़रूर बताएं बछड़ा कैसा लग रहा है आप लोगों को। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें भाई। ठीक है भैया। लम्बा लेकर जाओ उसको। बल्ले ठीक है।